महाराज जी, आपने तो शिव जी तू को देखा है अपना महाराज जी को बना कैसे ले दिखते हैं? शंभु, बेटे को मैं देखने किसी तो बाप और का का अभिमान लग बनना जाता है कि नहीं? पाऊंगा। उनकी जटा बहुत बड़ी है। सौंदर्य मैं समुद्र। किसी और का सुंदरता बनना के समुद्र है भगवान की। पाऊंगा। बहुत सुंदर है, बहुत तू मनमोहक, दूर न बहुत होना आनंद। शंभु, मन नाच मैं पड़ता किसी है जब और उनका का होना थोड़ा भी भाव आता है, पाऊंगा। मन नाच पड़ता है। इतने आनंद में हो जाता है। मैं किसी और का हाँ, होना बहुत क्यूट है वो। नमो नमो शंकर, ओम नमः शंकर, जय जय ओम नमः